We are back with our new episode, and in this episode, we have accepted a challenge of flying beast. And मैं आपको बता दूं जो इसका चैलेंज ये है कि हमें कानपुर सेंट्रल पे चेक करना है कि जो जनता भोजन होता है, जो गवर्नमेंट IRCTC हमें प्रोवाइड कराती है 15 रुपए में, वो मिलता है हमें यहाँ पे कि नहीं मिलता। तो चलिए चेक करते हैं। पहले हम लेंगे यहाँ का प्लेटफॉर्म और फिर अंदर चलेंगे। तो अब हम आ चुके प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे और चलते हैं कमसम में और चेक करते हैं कि यहाँ पे जनता भोजन मिलता है कि नहीं मिलता है। एंड हेयर वी गो। अब हम इनका मेन्यू चेक करते हैं कि इनके मेन्यू में जनता मील अवेलेबल है कि नहीं है। एंड आप देख सकते हैं कि जनता मील 15 रुपीज़ यहाँ पे मेंशन्ड है। और इनके काउंटर और डिस्प्ले में भी जनता मील इन्होंने डिस्प्ले करी हुई है। भैया 3 जनता मील देना। तो अब हमारे साथ हैं कमसम के मैनेजर और वो बताएंगे। सर, आपके पास जनता भोजन हमेशा अवेलेबल रहता है। कभी भी कोई भी कस्टमर आता है हमारे यहाँ पर, जस्ट आपको बस अपना जनरल का टिकट हम देखते नहीं है, पहचान जाते हैं लगेज है आपके पास। लोगों में अवेयरनेस नहीं है। ये 15 रुपये का सबको मिलता है 15 रुपीज़ में। कोई भी आपको मना नहीं कर सकता फूड स्टॉल वाला, कहीं भी आप जाते हैं। बस आपको उसको जनरल टिकट या इसी का टिकट दिखाना है अपना कि मुझे जनता फूड चाहिए। इसमें 7 पूरीज होती हैं और अचार और आलू की सब्जी, तो ये प्रोवाइड कराते हैं। तो लोगों को भी, काफी लोगों को नहीं पता है इसके बारे में। तो मतलब आपके पास लोग अभी आते नहीं है पूछते हुए? बिल्कुल, जनरली हमारे पास 2-3 आते हैं दिन के अंदर, बट ज़्यादा नहीं आते हैं। बट हम प्रिपेयर रखते हैं हमेशा। आप देखेंगे जरा, ये डिस्प्ले में लगा रहता है। बिल्कुल 4-5 बॉक्स हमेशा रहते हैं रेडी। जैसे ये खत्म हो जाते हैं हम लोग नए लगा देते हैं इसी के अंदर। मतलब इनके पास फ्रेश मिलता है, आप देख सकते हैं। सब कुछ मिलता है। 7 पूरी, अचार और आलू की सब्जी मिलेगी। दिखा दो। आप ये देखिए, ये अचार है, ये आपका अचार है, यहाँ पे पूड़ी है और ये आपकी सब्जी है। हमका ये निर्मा की पूड़िया नहीं, अचार है। अचार है, अचार है। देहात के हैं ना, देहात के हैं हम। तो क्या आप ही लिए बना हुआ है सर? ले जाओ, खा लो, बाहर बैठ के खा लो।
पता है यहाँ पे जनता भोजन के बारे में जो सरकार प्रोवाइड कराती है हमें, आपको ये पता है? अरे मतलब खाना प्रोवाइड कराती है सरकार 15 रुपये में आपको कुछ। हाँ पता है आपको इसके बारे में? देखो एक जनता भोजन होता है रेलवे में, ये है डिब्बा, मैं दिखा रहा आपको। ये रेलवे में हर स्टेशन पे आपको उपलब्ध होता है और कोई भी कैंटीन होती है उसमें आपको ये मिलेगा। इसमें 7 पूरी, आलू की सब्जी और अचार होता है। आप ये लो, ये लो। ये भी हमने 1 नंबर प्लेटफॉर्म से लिया है। 5 डिब्बे हमने पैक कराए थे, कुछ गड़बड़ नहीं है। जनता भोजन है, मतलब लोगों को, आप लोगों को अभी इसके बारे में नहीं पता ना, जिससे कैंटीन बहुत फायदा उठाती है। आप खुद भी कहीं में भी जाके ये भोजन ले सकते हो। आजू भाई अब इनसे पूछते हैं जनता भोजन के बारे में। भैया जनता भोजन के बारे में पता है? जनता भोजन के बारे में, जनता भोजन के बारे में आपको पता नहीं पता? आप ये बताओ। भैया सरकार हमें 15 रुपए में खाना प्रदान कराती है। ये डिब्बा होता है जनता भोजन का, इसको ये 15 रुपए का एक मिलता है। इसको 15 रुपए देने पड़ेंगे क्या? नहीं, ये हम आपको बता रहे हैं, ये हम उसको प्रचार कर रहे हैं इसका। ये आप रखो, इसको टेस्ट करो और आप कहीं पे भी जाके ये मांग सकते हो। इसमें 7 पूरी, आलू की सब्जी और अचार मिलता है 15 रुपए में। किसी भी स्टेशन पे आप मांग सकते हो। आपको किसी भी कैंटीन आपको पता नहीं था इसके बारे में? हमें तो अब आपको बता देंगे जनता भोजन। ठीक है, हर स्टॉल पर मिलेगा। ये आपको 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे रेस्टोरेंट बना है, वहाँ मिल जाएगा। 4 नंबर पे सरकार की कैंटीन बनी है, वहाँ मिल जाएगा। 9 नंबर पे रेहड़ी लगती है सरकार की, वहाँ मिल जाएगा। मतलब ये कंपलसरी होता है सबको रखने के लिए। ठीक, ये रहा हमारा पैकेट। अब हम इसको अनबॉक्स करते हैं और इसका टेस्ट करके बताते हैं। पैकिंग तो बहुत ही बढ़िया है इनकी। फ्रेश है ये, आलू भी फ्रेश है इसका, और पूरी आप देख सकते हैं यूजुअल चॉइस से बड़ी दी है इन्होंने। क्वालिटी वाइज बढ़िया टेस्ट में। गुड मूव बाय दी इंडियन रेलवेज। तो हम चेक करेंगे बाकी रेस्टोरेंट में कि हमें ये जनता भोजन मिलता है कि नहीं मिलता। भैया जनता भोजन होगा, खत्म हो गया।
आया नहीं कि खत्म हो गया? निकल तो रहा था। ये जनता भोजन है क्या? जनता भोजन है क्या? जनता भोजन